अंकलेश्वर में परीक्षा में हिजाब विरोध जी भाई नवेदू मलिक नाम है मेरा अंकलेश्वर से हूँ गुजरात आ, कल यहाँ पे एग्जामिनेशन बोर्ड बोर्ड में आ, के एग्जाम्स एग्जाम कुछ इशू हुआ था स्टूडेंट्स के साथ में उनके चेकिंग के मामले में उनके क्लासरूम में उनकी एग्जाम शुरू होने से पहले उनकी ओडनिया वगैरह हिजाब वगैरह निकलवाई गई वहाँ की प्रिंसिपल के थ्रू लाइन स्कूल गुजराती मीडियम का था यह हमें स्कूल से कोई कंप्लेन नहीं है स्कूल के प्रबंधक बहुत बढ़िया है बहुत कोऑपरेट किया उन्होंने हमारा और लेकिन उनका कहना यह है कि ये डीओ ऑफिस से हमारे जो इंस्ट्रक्शन थी उसको प्रिंसिपल ने फॉलो किया है गुजराती सेक्शन वाली प्रिंसिपल मिसेस मिस इला नाम है इनका और उन मैडम का भी कहना यही था जबकि हमने सीसीटीवी फुटेज देखे उन फुटेज के हिसाब से वो काफी एमबरेसिंग और हेरेसमेंट वाली घटना थी बच्चों के लिए पूरी क्लास उनको देख रही है कि भाई क्या हो रहा है इनके साथ में एग्जाम शुरू होने के दो चार मिनट पहले बच्चों के पेपर खराब गए कुछ देर तक बच्चे डिमोरलाइज होकर बैठे रहे बाद में पेपर लिखा वगैरह अभी डी ऑफिस से हमें थोड़ी सी संतुष्टि मिली है मैडम ने कोऑपरेट किया है जो सेंटर के संचालक है वो चेंज कर दिए है उन्होंने और जहां तक होगा उस मैडम को अभी के लिए उन्होंने इस ड्यूटी से सस्पेंड कर दिया है उस पर कार्यवाही आगे करने के लिए मुझे श्योरिटी दी है हम लोग को और देखते हैं हम लोग उसका क्या रिजल्ट आता है वो बाद में आके पता चलेगा लेकिन अभी की उनकी ये जो कार्यवाही है डीओ जो ऑफिसर है भरूच के आ, मैडम उनकी इस कार्यवाही से हम संतुष्ट हैं और आगे भी उनका ऐसा ही कोऑपरेशन एजुकेशन में हम चाहते हैं हम इस टाइप का कोऑपरेशन एजुकेशन में ऑल ओवर इंडिया हर किसी का चाहते हैं किसी भी तरह की कास्ट के साथ में किसी भी तरह के पॉलिटिकल पार्टी के साथ में एजुकेशन को बच्चों को ना जोड़ें એટ લિસ્ટ જબ તક વો 12th તક હે કે કોલેજિસ તક હે યે sara politics વગેરા sab ચીજો કો ઓર ઇન sare license વાલી ચીજો કો पढाई કે બાદ મે रखो यार लेकिन एजुकेशन મે ઇન ચીજો કો જોઈન મત કરો ઠીક હે ધન્યવાદ થેન્ક યુ અંકલેશ વર્ની લાયન સ્કૂલ માં ગઈ કાલે એક બનાવ બને તો જે માં જાણવા મળી કે આચાર્ય એ વિદ્યાર્થીનીઓને પરીક્ષા આપતી વખતે તેમનો હિજાબ ઉતારવાની ફરજ પડી આચાર્ય જોડે જ્યારે ટેલિફોનિક વાત થઈ ત્યારે એમણે એવું કીધું કે વિદ્યાર્થીનીઓની ઓળખ માટે એમણે આ કરેલું છે પરંતુ બોર્ડની ગાઈડલાઈનમાં પહેરવેશ અંગે કોઈ પર્ટિક્યુલર સૂચના છે નહીં ભદ્ર પોશાક પહેરીને વિદ્યાર્થી પરીક્ષા આપી શકે એવો નિયમ છે એટલે સીસીટીવી ચે ચકાસણી કરતા મને ફરિયાદમાં તથ્ય જણાતા મેં શાળાના પરીક્ષાના સ્થળ સંચાલક ને બદલવાની કાર્યવાહી શરૂ કરી દીધી